when it goes to the top level managers or management, as I have rightly given you example of big companies, may it be Kingfisher, may it be Jet Airways, that entire company went to the liquidation or bankruptcy because they were not having working capital to operate their business. Am I right or not? पूरा asset है. आज भी बहुत सारे aircraft Jet Airways के आप देख रहे हैं spice jet लेके उड़ रहा है. बट उनको चलाने के लिए, उनको ऑपरेट करने के लिए वर्किंग कैपिटल नहीं था उनके पास. तो वर्किंग कैपिटल इज अ लाइफ ब्लड फॉर बिजनेस. इट्स वेरी वेरी वाइटल, वेरी इम्पॉर्टेंट. सो दे ऑलवेज प्रिडिक्ट इन एडवांस कि भाई कितना मेरे को वर्किंग कैपिटल लगेगा. विच आर द एलिमेंट फॉर वर्किंग कैपिटल वी रिक्वायर्ड? करंट असेट्स एंड करंट लायबिलिटीज. वॉट आर द करंट असेट्स? करंट असेट कंप्राइजेस ऑफ रॉ मटीरियल, WIP, फिनिश गुड्स. All these are the current assets, and from that, whatever the current liabilities we have, we will deduct. We will get the estimation of working capital. This is exhaustive list. This much you will not get. In the question, they will give you details like this. What we had just now, that raw material is this, direct labor is this much, overhead, selling price, etc., etc. And then you take all those costs into consideration, and they will also give you the raw materials are in stock for 3 weeks. So if 3 weeks they are there in the stock, what will be the total cost which we are going to incur? Okay, estimated cost which we are going to incur to keep the raw material stock into consideration. So that estimation is important, that working is important. हमने क्या करना है, जो भी क्वान्टिटी लिया हुआ है वो लिख लेना है, राइट? एस्टिमेटेड वर्क, दे विल आस्क यू टू कैलकुलेट द एस्टिमेट, प्रिपेयर अ स्टेटमेंट फॉर वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट फॉर 1,180,000 यूनिट ऑफ प्रोडक्ट. हम लोग लिखेंगे एस्टिमेटेड वर्किंग कैपिटल फॉर You want me to solve question number 4 or 5? Any question will do, no? Ah, yes, sir. दिख रहा है बराबर, वो क्वेश्चन आधा इधर है आधा उधर है, वो थोड़ा दिख रहा है. क्वेश्चन 4, पेज नंबर 147. और वन लाख 56,000 यूनिट.
This is very important. For how many units we are making their working capital requirement. Okay. So we'll take one by one. These many, asset you may not get. ये तो एग्जॉस्टिव लिस्ट है में से मैक्स टू मैक्स कैश वगैरह आएगा विल टेक इट देयर ये सारी चीजें तो आएंगी कैसा आएगा WIP में विल हैव टू टेक सेपरेटली एज मटेरियल and labor and then over it फिर अपने को लेना पड़ेगा Likewise, हर एक में लेना है per unit multiply by quantity period will be given as you have seen in the earlier question. We have to do the calculation and we'll have to get the values here. सब आ जाएगा अपने को. So raw material cost is 10, total quantity is for 156,000 units, okay, and raw material is there in stock for 4 weeks. So what is the estimated raw material cost we will expect in future? So first and foremost, we will write how many weeks is given? 4 weeks. Okay. Here raw material per unit rate is given. Per unit rate is how much raw material ka? 10. 10. 156,000 unit. So 156,000 unit multiply by 10 per unit. 15,60,000. 4 weeks divide by If weeks में दिया हुआ है तो आप क्या करेंगे 52 से डिवाइड करेंगे अगर मंथ में दिया रहेगा तो 12 से और अगर डेज में दिया रहेगा तो 365 से सो हाउ मच यू गॉट एज एन आंसर रॉ मटेरियल कितना है क्या देखो 1,20,000 2,20,000 सर 1,20,000 100% लेते हैं लेबर एंड ओवर हेड क्यों 50-50% दिया जाता है एनी ऑफ यू वर्क इन प्रोग्रेस का बेस्ट एग्जाम्पल है गूंदा हुआ आटा घर में देखा आपने रोटी खाते आप लोग चपाती यस सर कैसे बनता है रॉ आटा इज रॉ मटेरियल एंड चपाती इज योर फिनिश्ड गुड समझ में आ रहा है क्या यस सर गूंदा हुआ आटा का पोजीशन ले लो दैट इज वर्क इन प्रोग्रेस सो दे आर नीदर इन रॉ मटेरियल फॉर्म नॉर इन फिनिश्ड गुड फॉर्म गूंदा हुआ आटा खाते हैं क्या आप No, so, कोई भी रॉ मटेरियल जो WIP प्रोडक्ट रहेगा उसको कोई यूटिलिटी नहीं है
रॉ डाटा वापस रख सकते हैं एंड यू कैन यूज इन फ्यूचर। डब्ल्यूआईपी को आपको एक ही प्रोसेस है, उसको फिनिश गुड्स में लेके जाओ नहीं तो स्क्रैप करके फेंको। सभी जब भी हम लोग गूंदे हुए आटा के पास आते हैं, हमने आटा तो 100% ले लिया या कि नहीं? Yes, लेबर डाला आटा को गूंदने में लगता है, अगर वाटर को आप ओवरहेड लेते हो तो ओवरहेड डाला। अब इसके बाद क्या चाहिए मुझे? आटा नहीं चाहिए, सिर्फ वापस लेबर चाहिए एंड ओवरहेड चाहिए गरम करने के लिए, आप गैस वगैरह जिस पे भी बना रहे हो। तो ये कंसेप्ट है डब्ल्यूआईपी के लिए कि मटेरियल 100% होता है एंड लेबर एंड ओवरहेड 50-50% होता है। एक सेकंड देना।
हेलो सो WIP हाउ मेनी वीक्स इट इज गिवन हियर प्रोसेस 2 वीक्स आई होप यू अंडरस्टूड द कंसेप्ट ऑफ WIP डियर स्टूडेंट यूनिवर्सल अजम्पशन है कि मटेरियल 100% लो एंड लेबर एंड ओवरहेड क्या करना है 50-50% लेना है क्योंकि WIP टू फिनिश गुड्स वापस मटेरियल की जरूरत नहीं होती किसकी जरूरत होती है लेबर एंड ओवरहेड तो अगेन यूनिट तो वही रहेगा बेटा 1,56,000 मटेरियल का रेट भी सेम रहेगा बट 4 वीक की जगह पे क्या हो जाएगा 2 वीक्स है ना तो इसका कॉस्ट हाफ हो जाएगा 60,000 फॉर मटेरियल लेबर के लिए क्या होगा 1,56,000 इनपुट लेबर का रेट क्या था 3.5 है ना So labor is 3 rupees 50 paise multiply by क्या करोगे अगेन 2 weeks yes or no divide by 52 weeks अब एक चीज यहां additional लेनी पड़ेगी आपको 1/2 why because it is labor labor में आप 100% ले नहीं सकते यहाँ पे भी मल्टीप्लाई हुआ है 1/2 कितना आ रहा है देखो बताओ मुझे लेबर का कॉस्ट 1,56,000 इनटू 3.5 इनटू 2 वीक डिवाइड बाय 52 वीक्स इनटू हाफ हाउ मच यू आर गेटिंग 10,500 ओवरहेड अगेन इट विल बी सेम बट सिर्फ ओवरहेड का रेट लेना है मुझे And that is 7.5 rupees. So, kitna aayega? Dekho, batao. Over it. Quickly. कितना आया बताइए 1,56,000 इनटू 7.5 इनटू 2 वीक डिवाइड बाय 52 वीक मल्टीप्लाई बाय हाफ अरे इसमें तो मैं कैलकुलेटर पे कैलकुलेट करूंगा So 90,000. कितना आया 22,500. तो टोटल WIP कितना आ गया बताओ 93,000. 93,000.
फिनिश गुड्स कितने के लिए है? 3 वीक्स. तो फिनिश गुड्स में क्या लिखूंगा? 3 वीक्स. ठीक है. अगेन आई विल पेस्ट. फिनिश गुड्स किस पे लोगे आप? टोटल कॉस्ट पे. टोटल कॉस्ट कितना है? 21 रुपीज. है ना, फिनिश गुड बनाने तक सारा कॉस्ट इन्वॉल्व हो गया ना, इनटू 3 वीक्स डिवाइड बाय 52. कितना आया देखो? 1,89,000. 1,89,000. 89,000. डेटर्स, डेटर्स के लिए कितना दिया देखो? क्रेडिट अलाउड टू सप्लायर 2 वीक्स, मतलब क्रेडिटर्स के लिए 2 वीक है. एंड डेटर्स 5 वीक्स. डेटर्स के लिए क्या है? 5 वीक्स. ठीक है. डेटर्स को किस पे लोगे? सेलिंग प्राइस. सेलिंग प्राइस कितना है आपके पास? 23 रुपीज. फाइव वीक्स. अब ये क्या बोल रहा है? कितना क्रेडिट सेल्स किया देखो? कंपनी सेल्स 1/4 ऑफ आउटपुट अगेंस्ट कैश. तो 1/4 का आउटपुट कैश में बेचा है, तो क्रेडिट में कितना बेचा रहेगा? 3/4. यस और नो? यस सर. तो वो मेरे को लेना पड़ेगा, सिर्फ क्रेडिट सेल्स ही ले सकते, इसलिए नेट लिखा है मैंने 3/4. सिंपलीफाई करो, गेट मी डेटर्स कितना है? 2,58,750. अदर्स बच्चे लोग वेरीफाई कर लो ये आंसर, हाँ, क्योंकि कोई भी मिस्टेक रहेगा तो हमारा सारा कैलकुलेशन वेस्ट चला जाएगा. कैश बैंक विल ऑलवेज बी गिवन, इसको कंप्यूट करने की जरूरत नहीं रहेगा. कैश बैंक दिया रहेगा मेरे हिसाब से, देखो इसमें भी दिया रहेगा. कितना है कैश? 40,000. 40,000. व्हाट इज द टोटल करंट एसेट? सबको ऐड कर लीजिए, बता दीजिए. लेट अस गो वन बाय वन. लायबिलिटीज कितना है टोटल? 7,750. ये हो गया तुम्हारा करंट एसेट. नाउ लेट अस गो फॉर करंट लायबिलिटी. उसमें आ जाता है क्रेडिटर्स. क्रेडिटर्स कितने वीक के लिए है? पास. क्रेडिटर्स 2 वीक्स है ना? 2 वीक्स. यही करना है बस. उसके लिए भी क्या होगा? रॉ मटेरियल रेट 2 वीक्स अपने को पता है कितना आएगा. इसका आंसर है अपने पास 60,000 है ना. फिर उन्होंने बोला आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस. द लैग इन पेमेंट ऑफ वेजेस इज 1 वीक एंड ओवरहेड एक्सपेंसेस इज 2 वीक्स. सो 1 वीक फॉर वेजेस, 2 वीक फॉर अदर ओवरहेड.
के लिए 1 वीक है, तो ये एक्सपेंसेस में क्या ले रहा हूं, मैं लेबर ले रहा हूं, ठीक है, और यहां पे किसको ले लूंगा, ओवरहेड को, ठीक है, उसका कितना है 2 वीक्स, तो लेबर का कितना आ जाएगा बेटा, यहीं से आएगा सेम, यहां हाफ निकल जाएगा और 1 वीक, क्या आता है आंसर मुझे बताओ, ओवरहेड का क्या आएगा, सेम चीज आएगा मेरे लिए 2 वीक्स, खाली हाफ उड़ा दो, आई थिंक ये आ जाएगा 45,000, लेबर का बताओ फटाफट, आगे अपना आंसर 10,500 तो टोटल करंट लायबिलिटी कितना आया, ऐड करो 1,05,500 ये माइनस करना है अपने को, तो एस्टिमेटेड वर्किंग कैपिटल कितना हो जाएगा बेटा, 7 लाख में से इतना माइनस करोगे तो कितना आएगा, 5,95,250 क्योंकि प्रॉफिट के लिए मुझे वर्किंग कैपिटल की जरूरत नहीं है, बट मैं एस्टिमेट कर रहा हूँ तो मैं थोड़ा ज्यादा लूंगा, इसके लिए सेलिंग प्राइस पे ले सकता हूँ। Okay, and sir, what about 3 divided by 4? क्योंकि उतना कैश बाकी 1/4 कैश में बेचा है। Okay. जितना क्रेडिट था उतना ही लिया। Okay sir. किसी को कुछ सख्त का सवाल? जल्दी बताओ। ऐसे ही सारे क्वेश्चंस हैं, बैठ के आपको घर पे कंप्यूट करना है। Yes. टोटल करंट लायबिलिटीज का 1,15,500 आ रहा है। 1,15,500 ले लो, उसने जो बोला था 85 वो सही है फिर। यस सर। मैं मेरी जान क्यों खा रही हूँ। डन। मैं बोल रहा हूँ बाकी सारे चैप्टर ऐसे ही हैं, मतलब सारे क्वेश्चंस ऐसे ही हैं। आप लोग घर पे प्रैक्टिस करोगे। सर क्रेडिटर सर बोलते जाओ। क्रेडिटर अमाउंट इज मल्टीप्लाइड बाय 10 क्यों सर? 1,56,000 इनटू 10 मटेरियल पे ही क्रेडिटर्स आएगा ना, क्रेडिटर्स किसके लिए होता है? ओके सर, मटेरियल परचेस करते हैं उसके लिए ना। ओके सर, गॉट इट। डाउट ऐसे सारे क्वेश्चंस है, प्रैक्टिस करो, कल अगर कुछ डाउट है तो पूछो। नेक्स्ट वीक आपका सेकंड असाइनमेंट है निकिता, 3 लेक्चर्स का डाल देना अभी, ठीक है? चलो 10 o'clock I have next lecture. हाँ सर। Very much. So by now I have completed the syllabus. Now the revision and assignment will be done. Next week I'll take all the next assignments. Bye sir. अगर कल जरूरत है तो मैं लेक्चर लूंगा, नहीं जरूरत होगी तो मैं लेक्चर नहीं लूंगा। Directly next week Thursday. सर असाइनमेंट मॉर्निंग का ही रहेगा ना, सबमिशन के इवनिंग में लोगे? थर्सडे 8 AM onwards. Am I clear? Okay.